नमस्कार मैं ज्योतिष अस्वाल आप देख रहे हैं अस्तित न्यूज आज मैं मौजूद हूं ग्रामदतौली जिला अध्या में हमारे साथ ज्योतिषा चार ओम नरायनदास जी जुड़े हुए हैं आज हम इनसे आपको रूबरू कराएंगे कि आखिर होली किस तरह से आते समय किन-किन बातों का ध्यान रखा जाए गुरुजी बहुत बहुत स्वागत है आपका आप अपना परीचे पहले दें जी जैश यारम हमारा नाम है ओम नारायनदाश ग्रामदतौली जिला अध्या और आज है परपूल रूप से आप सब का आगमन हुआ उसके लिए हम बहुत-बहुत धन्यवाद करेंगे चैनल के माध्यम से हम बताएंगे कि आने वाले समय में जो होली दहान आदी-आदी जो भी प्रशन है उन सब का उत्तर भी सेश रूप से हम देंगे गुरुजी सबसे पहला प्रशन आप से यह है कि होली को हम किस तरह से मनाएं और हो होली के पहले तो वास्तिविक स्वरूप होली है क्या पहले यह आप जाने असकंद पुराण में एक प्रसंग आता है जो है कि कुछ साह संपन्नम अधिर्ग शुत्रम क्रिया विधिज्यम विशनेशो सक्तम शूरम कृतज्यम द्रिनशो हिदंचा लक्षिमी शोयम याति न चाहिए जब प्रहलाद महराजी का जन्म हुआ और जन्म के समय में बहुत कठनाईया आई हमारे अध्यात्म की द्रिष्टी से जो है इस प्रकार से जो विशेश तत्त होते हैं उनमें कठनाईया आती है जतो धर्मा ततो जया जहां धर्म है वहीं जय है विशेश रूप से धर्म की पद्धति की अनुशार ही जो है जब जब धर्म पे हान हुई है तब तब अधर्म का बर्चश्व बढ़ा है तब तब एक ऐसी दैवीश सक्ति उत्पन्न हुई है जिसका जो है निवारण प्रहलाज जी माराज से ये होली का उत्सो विशेश रूप से जुड़ा हुआ है प्रहलाज की भुवा थी होली का और होली का जो है जब प्रहलाज जी को बिभिन प्रकार से हिडा कश्चपून के पिता जी थे बिभिन प्रकार से जब जो है कश्च देने लगे और प्रहल बैश्रो भक्त थे जो है और भक्त शिरोमणी बोले जाते हैं प्रहलाज जी महराज इसलिए उनको हम प्रणाम करते हैं और हमारे बेदान्त में हमारे विशेश भाव से जो है प्रहलाज जी का नाम उच्च कोटी से लिया जाता है जी गुरुजी आप ये बताइए कि होली का दहन कैसे करें हम इस बार होली का दहन का विशेश भाव जो है इस प्रकार से है कि उसका जो एक नच्चत्र है बहुत शुक्षमय भाव से है और समय है उसका आठ वज के तीस मिनट पर तो जबकि राहू जो है वह सम्मुखे अथ लाव आए दख्षड़े शुक्संबदा इन कारियों में राहू का मुख जो है वह पीछे होना चाहिए ताकि हम होलीका दहान के समय में जो उसका विशेस भाव है तीन रासियों पर विशेस लाव कर है एक मिनरास और शिंखरास और करकरास इन रासियों पर होली का दह आवो कर दो